अल्लाह ने इन परिंदों को ऐसी आवाजें दी हैं जिसे सुनकर आपको यकीन नहीं होगा। सबसे पहले है हॉर्न्ड स्कीमर। इसकी आवाज सुनकर आपको ऐसा फील होगा जैसे कोई गधा जोर से चिल्ला रहा हो। लो खुद ही सुन लो यार। अब कोई ये मत कह देना कि ये एडिटिंग है, नहीं तो मेरी तो किलस जाएगी, क्योंकि ये रियल है यार। नंबर 2 पे आता है ब्लैक कॉलर डार्लिंग। क्या बोला तूने? सॉरी स्टार्लिंग, जुबान ही है यार, फिसल गई। अच्छा, अब इस परिंदे की आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई बच्चा रो रहा हो। हमको सिखा रिया है। मेरे बताने से यकीन तो होगा नहीं, लो खुद सुन लो। चलो बात करते हैं तीसरे वाले की। ये तो बड़ा ही उस्ताद है यार। इसका नाम है लायर बर्ड। ये परिंदा मिमिक्री करने में सबसे आगे है। गाड़ी का हॉर्न, कैमरे का क्लिक या फिर किसी और परिंदे की आवाज सबकी नकल कर सकता है।